अत्तारी हेल्थ केयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन भी बजाइए। फ्रेंड्स, अत्तारी हेल्थ केयर चैनल में एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत खैर मकदम है। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और जो भी नुस्खे अत्तारी हेल्थ केयर चैनल में अत्तारी दवाखाने से आप तक पहुंचाए जा रहे हैं, इनका इस्तेमाल कर इनसे आपको फायदा भी पहुंच रहा होगा। फ्रेंड्स, काफी सारे लोग कॉलें और मैसेज आएंगे सर खांसी के ताल्लुक से, जैसे अचानक मौसम की खराबी की वजह से या सर्दी लगने की वजह से अचानक से खांसी हो जाती है, गले में खराश पैदा हो जाती है, इसके लिए कोई घरेलू नुस्खा बता दें। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान और सरल घरेलू नुस्खा है, आपको अपने घर पे ही इसको तैयार कर इसको यूज कर सकते हैं। और मौसम की खराबी की वजह से या गले में सूजन आने की वजह से जो खराश वगैरह पैदा हो जाती है, खांसी वगैरह होती है, बलगम वगैरह निकलता रहता है, इसके लिए बहुत ही आसान सा और सरल सा टोटका है। तो आखिर तक आप इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों, अगर आपने अभी तक अत्तारी हेल्थ केयर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन भी बजाएं, ताकि आने वाले नुस्खे आप तक पहुंचते रहें। लाइक और शेयर भी करें ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये नुस्खे पहुंचे और वो भी इनसे फायदा हासिल कर सकें। तो फ्रेंड्स, जैसे गले के अंदर अचानक से दर्द हो जाना या कफ वगैरह आना और खांसी हो जाना, गले में खराश वगैरह का पैदा हो जाना, चाहे मौसम की खराबी की वजह से हो या ठंड लगने की वजह से, अगर ये दिक्कत हो जाए तो इसमें क्या होता है कि फौरन जो है डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। और आजकल महंगाई का दौर है, किसी भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो पहले तो उसकी 200-250 रुपए प्रिस्क्रिप्शन यानी उसकी फीस होती है 200-250 रुपए। उसके बाद जो है एक वो छोटा सा नुस्खे यानी एक छोटी सी बीमारी के लिए भी 200-250 रुपए खर्च करने के बाद डॉक्टर से मिलते हैं और उसके बाद वो है आपको दवाई वगैरह लिख कर देता है। तो फ्रेंड्स, एक बहुत ही आसान सा और सरल सा नुस्खा है, आप अपने घर के अंदर तैयार कर आप इसको जरा सा आधा चम्मच अगर इसको चाट लेंगे आप तो इंशाअल्लाह मौसम की खराबी की वजह से, सर्दी लगने की वजह से खांसी अगर हो जाए तो फौरन इसको जो है थोड़ा आधा चम्मच आप इसको ले लीजिए, इंशाल्लाह फौरन खांसी दूर हो जाएगी और जो बलगम वगैरह जमा हुआ होगा वो भी निकल जाएगा। तो फ्रेंड, चलिए अब उस नुस्खे की तरफ चलते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है सौंठ। ठीक है, सौंठ लेना है हमें 60 ग्राम। 60 ग्राम सौंठ लेकर इसका पाउडर बना लीजिएगा आप। 60 ग्राम पाउडर सौंठ का बना लें और 250 ग्राम लेना आपको शहद। ठीक है, 250 ग्राम शहद में 60 ग्राम सौंठ का पाउडर बनाकर बारीक कर इसके अंदर आप मिलाकर रख लीजिएगा। ठीक है, और जब भी खांसी हो, सर्दी की वजह से हो या किसी भी वजह से खांसी हो जाए और गले में दर्द होने लगे और खराश वगैरह पैदा हो जाए तो आप इसको बस आधा चम्मच लें, उसके ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए, इंशाल्लाह फौरन जो है खांसी को आराम होगा। और अचानक से जैसे रात में सोते सोते जो खांसी उठने लगती है, बहुत सारे बूढ़े वगैरह जो लोग होते हैं उनके लिए भी बहुत ही फायदेमंद ये नुस्खा है। तो फ्रेंड्स, और तली हुई चीजें और ठंडी चीजें वगैरह का जो है इसमें परहेज करना खांसी में। ठीक है, तो आप खासकर ख्याल रखेंगे। तो सौंठ जो होती है ये अक्सर जैसे जो अदरक का खुश्क जो अदरक होता है उसकी सौंठ होती है, क्योंकि बहुत सारे लोग समझेंगे यार ये सौंठ, क्योंकि समझ नहीं पाते बहुत सारे लोग। तो सौंठ जो है ये अदरक जो होता है, गिंगर जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, इसको खुश्क करने के बाद इसको बनाया जाता है, जिसको सौंठ बोलते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आज का ये नुस्खा आपको पसंद आया होगा, खांसी का, खराश का घरेलू टोटका। तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करें, दूसरे लोगों तक भी पहुंचाएं ताकि वो भी इनसे फायदा हासिल कर सकें। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करें। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।